हेलो फ्रेंड, मैं डॉक्टर जितेंद्र मोहन रोहट्टा जौनपुर। हमारा 990 वीडियो देखने के लिए हमारा वीडियो सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और शेयर कर दें। और परहेज करते हुए बुखार में दूध, चाय, बतासा, पानी उबाला आज और कल 24 घंटा। तीसरे दिन से परसों से दाल, रोटी, पानी उबाला, लौकी, कोहड़ा, नेनुआ, परवल, बिना मसाले की सब्ज़ी 1 हफ्ता खाएं, उससे पूरा ताकत आ जाएगा। कोल्ड ड्रिंक, फ्रिज पानी, बर्फ़, आइसक्रीम, ठंडा चीज़ बिल्कुल न लें। उससे सारे रोग, चाहे गिल्टी हो, चाहे इल्ला हो, चाहे चर्म रोग हो, चाहे ट्यूमर हो बच्चेदानी में, औरतों को चाहे गैस हो, चाहे कोई भी कोरोना, ओमिक्रॉन, टाइफाइड, मलेरिया, कोई भी परेशानी, खांसी, सीने में दर्द, पेट में दर्द, सभी दर्द ठीक होते चले जाएंगे। और हमारा वीडियो देखते हुए, परहेज करते हुए बाबा रामदेव का इंडिया टीवी 8 बजे से 8:30 बजे तक सवेरे, और शाम को 4-4:30 बजे से 5 बजे तक देखते हुए, परहेज करते हुए, एक्सरसाइज करते हुए, अपने जीवन को अच्छा बनाते हुए, रोग से निरोग होकर सारे काम करते रहें, पैसा भी कमाते रहें और तरक्की भी करते रहें। धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार। आज हम लोग कालीकार्ड 200 डॉक्टर इबिनेस के लीडर्स नैस बुक के होम्योपैथिक सिम्टम के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। अधिजठर गैस्ट्रिक में रोगी को बहुत अधिक संवेदनशीलता अनुभव होती। आमाशय में सूजन के साथ ऐसा लगता है जैसे पेट फट जाए। रोगी को पैर फूल जाता है। रोगी को जो कुछ खाता पीता है वह सभी गैस में परिणत हो जाता है। थोड़ा सा खा लेने पर भी पेट भरा भरा महसूस होता है। रोगी का पेट फूल जाता है और उससे गर्मी सताने लगती। भोजन के बाद वायु के कारण पेट फूल जाता है। ये सभी लक्षण अग्निमंद पड़ने के लक्षण माने जाते हैं। इस प्रकार के लक्षणों में चिकित्सकों का ध्यान बहुधा कार्बोवेट 30, चाइना ऑफिसिनेलिस 30, लाइकोपोडियम 200, लाइकोपोडियम क्लेवेटम 200 पर चला जाता है। उन्हें चाहिए कि इस प्रकार की अवस्था में कालीकार्ड 200 को भी आजमा कर देखें, क्योंकि यह औषधि विशेषकर उन रोगियों के लिए बहुत लाभकारी है जिनका स्वास्थ्य टूट चुका है तथा जो वृद्ध होते हैं और रक्त की कमी से पीड़ित रहते हैं। रोगी को बैठने या सामने की ओर झुकने से तकलीफ में राहत मिलती तथा रोग वाली करवट सोने पर रोग बढ़ जाता है। इस लक्षण को भी कभी नहीं भूलना चाहिए, क्योंकि यह लक्षण ब्राइनिया 200 के लक्षण से बिल्कुल उल्टा है। बैक्टीरिया मेडिका में इस औषधि के बारे में अधिक विस्तार से चर्चा की गई। इसका अध्ययन भी चिकित्सकों को अवश्य करना चाहिए। गैस्ट्रिक रोग के लिए कार्बोवेट 30, कालीकार्ड 200, चाइना 30 या 200, लाइकोपोडियम 200, कोलोसिन 200, कैमोमिला 30, इग्नीशिया 200 देने से बहुत लाभ होता है।